ब्रॉड टू यू बाई टेक्नो कैमन थर्टी सीरीज मैं पेट से हूँ इसलिए दूर से पानी लाना पड़ता है ना पक्के घर हुए ना नलाए ना जल आए ये अपोजिशन में गए साठ साल में मेलघाट के इन गांवों को पानी से वंचित रखा है विदर्भा नंदनवन समझल जा रेघघाट भीषण पानी टंकाई सामना करते है पिण्याच्या दोन घोट पाण्यासाठी नागरिकांना तासन तास प्रतीक्षा करावी लागते मेळघाटच्या खडीमल गावात आदिवासी बांधव पाण्यासाठी जीवाचं रान करत आहेत इथल्या लोकांचा अर्धा दिवस हा फक्त पाण्याची प्रतीक्षा करण्यात जातो गावामध्ये पाण्याचे कोरडे पडल्याने या गावातील नागरिकांना आता टँकरद्वारे पाणी पुरवठा करावा लागतोय मात्र ते पाणी सुद्धा घरपोच मिळत नाही टँकरद्वारे ते विहिरीत टाकलं जातं आणि त्यानंतर नागरिकांना विहिरीतून काढून हे पाणी प्यावं लागतं रानावनात पायपीट करून तहान भागवण्यासाठी या नागरिकांची विहिरीवर गर्दी होते खरी पण ते पाणीही यांना धड मिळत नाही काहींच्या नशिबात घडूळ पाणी येतं तर काहींना तशीच रिकामी घागर घेऊन पुन्हा घरी परतावं लागतं गर्भवती असलेल्या सविता जामुनकर इथल्या पाणी प्रश्नाचं भयानक वास्तव जेव्हा समोर ठेवतात मै पेटचे उसले दूरचे पाणी लाना पडताय अरू पानी नहीं मिलने पे अकेला इंसान को परेशान होता है और ये टंकर में टंकर कभी जब ही आता कि नहीं तो उसमें बहुत लोग भीड़ हो जाता है तो अपन को पानी भी नहीं मिलना मिलता और वो बहुत दूर का कुआ में जाना पड़ता नहीं तो आप भी नहीं तो फिर वापस जाना पड़ता है इसलिए पानी के लिए ज़रूरी है पानी होना हम लोगों को डोंगरदऱ्यांचा भाग असल्यानं मेळघाटात पाणी उतारावरून वाहून जातं या पाण्याचा फायदा इतर भागांना होतो पण छोटे पाडे वस्त्या यांची पाण्यासाठी वणवण सुरूच राहते दरवर्षी उन्हाळा आला की या भागात पाण्याचा प्रश्न डोकं काढतो गेला कित्येक वर्षापासून इथे हीच परिस्थिती सुरू आहे नेते येतात जातात पण इथला पाणी प्रश्न काही सुटत नाही इथल्या पाणी प्रश्नावर बोलताना दर्यापूरचे आमदार बळवंत वानखेडे यांनी सरकारला धारेवर धरलं मेळघाट की जो समस्या आहे की कुछ पाणी की दिक्कत है ये नहीं तो बहुत से सारे संबंध समस्याएं वहाँ पर जैसे बिजली नहीं अभी तक चौबीस गांव को बिजली नहीं अभी तक बहुत सारे गांव के लिए रास्ते नहीं पक्के रोड नहीं और पानी का पानी की समस्या तो है ही है अब खड़ीमल जैसे गांव में इतनी पानी की तकलीफ जा रही कि वहाँ एक बूंद भी पानी मिल रहा नहीं इसका कारण एक ही है कि जो उनके मूलभूत प्रश्न थे उनके उस पर कुछ किसी ने ख्याल नहीं दिया अगर ख्याल नहीं दिया होगा इसलिए वो जो समस्या है वो समस्या बढ़ते रहे आज इतनी परिस्थिति हो गई कि आज वहाँ पानी का एक थीम नहीं मिल रहा है तुम ना जो घोषणा हुई थी घोषणा तो हमारे प्रधानमंत्री ने ये भी की थी कि 2024 को जो 2022 तक सबको पक्का घर घर में नल नल में जल ऐसी उनकी घोषणा थी ना पक्के घर हुए ना नल आए ना जल आए मेलघाटात लोकांना पाण्यासाठी वणवण का भटकावे लागते इतल्या लोकांची तहान कधी भागणार हे विचारले असता इतले राज्यसभेचे खासदार अनिल बोंडे म्हणतात मेलघाट में चूरनी और तेरा गांव जिसमें पांच डोंगरी गांव आता है जिसमें खड़ीमल गांव आता है वहां का ऐसा प्लेट्यू है कि वाटर टेबल एक स्टोन के ऊपर होने के कारण पानी जल्दी खत्म हो जाता है इसकी वजह से प्रधानमंत्री जी के योजना में चूर्णी प्लस थर्टीन गांव की योजना पानी की योजना बनाई गई थी और डेढ़ साल पहले उसका वर्क ऑर्डर दिया गया था और उस योजना के आज टाकी उसके जो डब्ल्यू बोलते हैं okay. वो डब्ल्यू टी परसेंट उसका काम हुआ है टोटल 40 किलोमीटर की पाइपलाइन वहाँ पे बिछाई जा रही है वो पाइपलाइन बिछाने के अंडर वो कोर एरिया जो आता है फॉरेस्ट का उसकी परवानगी के लिए उसकी परमिशन के लिए रुका हुआ था अब एक महीना पहले उसकी परमिशन हमारे सबके प्रयासों के द्वारा उसकी परमिशन मिली है और अभी ट्वेंटी किलोमीटर की पाइपलाइन बिछाई गई है मैं अभी एम वालों से जब बात की एग्जीक्यूटिव इंजीनियर से तो उन्होंने बताया कि जून आखिर तक एंड ऑफ द जून तक डब्ल्यू टी भी पूरा हो जाएगा पानी की टाकी भी पूरी हो जाएगी और 20 किलोमीटर की पाइपलाइन जो बची हुई है उसका भी डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क पूरा हो जाएगा और एंड ऑफ द जून को पानी मिलना शुरू हो जाएगा इसमें डिले जो हुआ वो थोड़ा कॉन्ट्रैक्टर की वजह से थोड़ा पाइप की अवेलेबिलिटी की वजह से और आ, वहाँ के फॉरेस्ट के परमिशन की वजह से लेकिन प्रधानमंत्री जी ने इस गांव के लिए डेढ़ साल पहले ही पैसे का आवंटन किया गया है दो साल पहले आवंटन किया गया डेढ़ साल पहले वर्क ऑर्डर निकाली गई जो अपोजिशन बोल रही है ये अपोजिशन में गए साठ साल में मेघाट के इन गांवों को पानी से वंचित रखा है अब प्रधानमंत्री नरेंद्र जी मोदी इनके वजह से हर घर जल पहुंचाने की जो योजना है उसमे ये काम पूरा होने वाला है और जून के आखिरी हफ्ते में इसमें पानी मिलना शुरू हो जाएगा चिखलदरा तालुक्यातलं पाण्यासाठी झगडणारं खडीमल हे फक्त एकच गाव नाहीये तर इथल्या दहाहून अधिक गावांमध्ये पाणी टंचाईची समस्या भीषण आहे इथले आदिवासी पाडे तसेच वस्त्या तहानेनं व्याकुळ झालेत इथले नेते आरोप प्रत्यारोपात व्यस्त असताना पाण्यासाठी वनवन भटकणाऱ्या या लोकांची तहान कधी भागणार हा प्रश्न अनुत्तरितच आहे अमरावतीहून धनंजय साबळे तक.